इटारसी के आर्डनेट फैक्ट्री में एक तेंदुए के करंट लगने से मौत हो गई। पक्षी को खाने के लालच में तेंदुए को लगा करंट, हुई मौके पर मौत। इटारसी के आर्डनेट फैक्ट्री में एक तेंदुए की करंट लगने से मौत हो गई। तेंदुए की उम्र करीब 2 साल की बताई जा रही है। वन विभाग के डीएफओ महेंद्र सिंह गुर्जर ने बताया कि कल रात को आर्डनेट फैक्ट्री के अधिकारियों से सूचना प्राप्त हुई थी कि आर्डनेट फैक्ट्री के पावर हाउस पर एक तेंदुए की करंट लगने से मौत हो गई। वन विभाग की टीम मौके पर पहुंची हुई है। महेंद्र सिंह गुर्जर ने बताया कि तेंदुए की मौत करंट लगने से हुई है। उन्होंने बताया कि पक्षी का शिकार करते हुए तेंदुए को करंट लगा है, जिससे उसकी मौत हो गई। तेंदुए के मुंह में पक्षी भी मृत अवस्था में मिला हुआ है। फिलहाल वन विभाग की टीम मौके पर पहुंची हुई है। तेंदुए का पोस्टमार्टम कर जांच कर रही है।